अच्छा जी, ये देखें माशाल्लाह सारा कमरा हमने जाले वगैरह उतार के सारी झाड़ पूंछ करके ये रूम हमारा माशाल्लाह से साफ़ सुथरा हो गया। ठीक है, और ये चेक यहाँ से हमने सारा वैक्यूम क्लीनर के साथ जो है ना, ये इसको सारी कली को साफ़ किया, उतारा, फिर झाड़ू के साथ उतार के तो फिर जी साफ़ सुथरा किया। तो बताएं जी कैसा लग रहा है मेरा प्यारा सा रूम। फिर आपको पूरे घर का भी जो अभी ये बाहर से सफाई होने वाली है, सेटिंग हो गई है काफ़ी हद तक, तो फिर बाहर से भी सफाई करके धो के फिर फाइनल आपको सारा इसका एक रिज़ल्ट दिखाऊँ। और ये हमारी जो है ना एक मेड है, कश्मीर से आई हुई है, तो उनकी सास वहाँ के रही थी, तो उनको भी हमने फिर यहीं पे बुला लिया। और एक जो ना किचन को हेल्पर संभालती है और एक सफाई वगैरह। ये देखिए हमारे घर से कितना प्यारा व्यू नज़र आता है, इतना प्यारा, इतना मज़े का ना, ये चेक करें आप। और सुबह सुबह उठ के जब हम ये व्यू देखते हैं ना, तो जिनके दिल खुश हो जाता है हमारा बहुत ज़्यादा। सुबह तो बहुत ही मज़े का व्यू होता है, सामने पहाड़ नज़र आ रहे होते हैं और ये सारा व्यू ना बड़ा ही मज़े का लगता है। इंशाल्लाह किसी दिन मैं सुबह भी दिखाऊंगी। ये खाली डब्बे दीवार से, हाँ जी यहाँ से बेटा, हाँ जी शाबाश। अच्छा जी, ये सारा घर ना पूरा मैसी हुआ हुआ, ये देखें पूरा घर ना गंदा हुआ हुआ है, ये सारा आज समेटना है। और ये है हमारी हमारी क्या हमारी मलिका। ठीक है, ये देखिए जी अभी जाले शाले तो सामान शायद इधर से भी करो, यहाँ से भी ये जगह, ये जी ईद की सफाई हो रही है और सफाई हो रही है जी, और जाले शाले उतर रहे हैं और ये सारा सामान ऊपर समेटना है। फिर आपको फाइनल लुक दिखाएंगे घर की। ये डीप क्लीनिंग हो रही है सारी, ये सारा सामान, ये बुक्स वगैरह निकाली थी सारी, इनको भी सारे लता लता करना है, आराम से पकड़ाना। ये है क्या? ये वो है ना हाइड्रा फेशियल, ये है सारा, इसको आराम से लिटा के ऐसे रखना। ये मेरे बेटा उसकी, अच्छा ये मेरे यहाँ से वो है स्टीमर, हाँ मेरे बेटा उसको आगे करो, हाँ अच्छा ये ऊपर ये सारा सामान जो हमने ये लोहे का बनाया हुआ ना, ये सारा इसमें लगाना है आराम से ऐसे, हाँ उसको थोड़ा अपनी तरफ खींचो ना, टेढ़ा करो ताकि ये भी उधर आ जाए। तो ये सारी आज ना ये सफाई करनी है। और कल हमने किया था जी, ये लाइट्स ऑन कर लेती हूँ भी, ओहो फैन भी। अच्छा कल हमने यहाँ से थोड़ी बहुत सेटिंग की थी, अभी ये हमने कर्टन उतारा था वो, और यहाँ भी रूम्स वगैरह की ना अभी ये सेटिंग होने वाली है। ये सारी ना वॉल पे ना इतनी ज़्यादा मतलब वो लगी हुई थी, ये थोड़ी सी ना अभी कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, तो अंदर ना वॉशरूम में थोड़ा सा काम हो रहा था, जिस पूरी दीवार पे ना सेम आ गई। तो ये हमने क्या किया था, इसके साथ जो है ना वैक्यूम क्लीनर के साथ ये हमने सारा क्लीन किया, ये सारी इसके ऊपर से उतर गई। आमना ये उठाओ, ये यहाँ आमना ये भालू उठाओ बच्चे, चलो वो फिर भालू ये नीचे इन्होंने गिरा दिया है। बस काम वाले के हाथ पे जब घर देते हैं ना, तो फिर ऐसी तबाहियाँ मचती हैं। चलें ये बिस्तरा भी उठाते हैं, तो फिर आपको फाइनल जो है ना वो लिख दिखाते हैं ईद से पहले। और अच्छा ये चेयर्स जो है ना, ये माशाल्लाह से देखें ये कैसे कितनी अच्छी लग रही है। हमारे पास चेयर्स पड़ी हुई थी और हमने इसको ना ऐसी कुशनिंग करवा के इनको न्यू रेडी करवा लिया। तो ये पहले जो है ना वो लाइट ब्राउन कलर की थी, और ये यहाँ पे इनकी वॉल्स ये जो बनी हुई ना बैक, ये बिल्कुल सिर्फ 2 लकड़ियाँ लगी हुई थी, और ये हमने अभी रेडी करवाई हैं। तो ठीक है, अभी सारी सफाई करके फिर आपको फाइनल लुक दिखाते हैं, और साथ साथ जी आमना की बातें भी आप सुनते जाएं। हाँ ठीक है बेटा, थैंक यू। वो पंखा नहीं आ रहा था तो जरा बीच में लग गई। चलो तो इनको थोड़ी सी इनके मुंह शूं जरा सही करो ना, इनका इत्तेफाक पैदा करो। मशीन है ना वो, नहीं इनको सही तरह करो ना, ये जो आगे है पीछे एक जैसी तरतीब से रखो ना। ये कह रही शीशा टूट जाएगा ना, ये नहीं कह रही ऐसे, ये चीज कह रही हूँ, शायद को समझ आ गई जो मैं बात कह रही हूँ। मतलब दोनों एंगल थोड़ा इनका ना एक तरह का हो। आमना वो वाला जो पर्दा धुला हुआ है ना वो उठा के अंदर रखो, वो वाला पर्दा उठाओ, ये वाला बच्चे इसके ऊपर ना डस्ट पड़ जाएगी, भी ड्राई क्लीन करवाया मैंने, ये उठाओ ना, हाँ ये वाला, इसको अंदर लेके आओ, बताती हूँ ठीक है। इसको अंदर रूम में ना कॉर्नर पे रख दो साइड टेबल के साथ, ठीक है। अच्छा बताती हूँ, वहाँ पे वहाँ रखो, वहाँ कॉर्नर पे उधर, क्योंकि ये ना ड्राई क्लीन करवाया हुआ है, ठीक है ध्यान से रखना। तो ये बर्तन वगैरह, सुलेमान कॉफी गिर गई है, शाबाश, चलो शाबाश, ये ऐसे रख दो,
उसको नीचे से आगे करो ना, नीचे से अपनी तरफ करो ना आमना, गिर जाएगा ना। ऐसे ऐसे, शाबाश। ठीक है बच्चे, इधर आओ। सलमान ये गिलास नीचे लेके जाओ और ये आमना बच्चे वो उठाओ ना। ठीक है बाजी, ये भी अब ये काम हो गया इसका, इसको खोल के डब्बे में डालना है। इसको बाद में डालेंगे, अभी इसको ना साफ करना है। इसके अंदर सारी डस्ट है ना, वो जो हमने कल सफाई की थी। अब ना इसको साफ करके बच्चे रखना पुत्र। किसको? इसको इस कपड़े के साथ बालों को साफ कर बाल देना। को? अपने बेबी को साफ करो ना। अच्छा बाजी, अपने बेबी किस तरह करूं? हाँ देखो तुम्हारा कितना गोरा चिट्टा अच्छा, बेबी है। बाजी, मेरा बेबी मोटा है ना। गोरा भी है। बाजी, मेरा मियां मोटा है ना। हाँ है ना बाजी? ये लो, उसका इसका मुंह भी साफ करो। इसका मुंह भी साफ। हाँ अब इसको पारी पारी भी करो। साफ करा लो ना। इसको पारी पारी भी करो अब। साफ करा लो ना। तुम पापा ने मामा ने मारा। उधर रखो उसको, ज्यादा मेरे काके के साथ ज्यादा फ्री ना हो। अच्छा हाँ फिर तुम्हें रोज बुलाएगा तो तुमने रोज आना, फिर ये तुम्हें मिस करेगा ना। है? हाँ अच्छा, इसलिए इसको डांटूंगा। हाँ नहीं फिर नाराज हो जाएगा। डांटूंगी फिर मुझे मिस करेगा। ओके ओके ठीक है। ये जी साथ साथ आप हमारे आमना की बातें भी सुने। जल्दी जल्दी से बिस्तर तय करो ना। अच्छा बाजी, ये ना आज फिर वैक्यूम लगा के ना, आमना वैक्यूम का आगे वो जो ना ब्रश वो नहीं मिल रहा। वो बाजी को डब्बे में तो नहीं है? नहीं, वो डब्बे पे को नहीं है। वो बाजी को पता है, जब मैं आज होटल के या छाड़ के उन्होंने ना रख बना किथे रखी। ये भी मैं कहती हूँ उधर ही खड़ा कर देते हैं आमना दोनों, ये भी उधर ही खड़ा कर दो। वो सारा कुछ उतना बड़ा के थले डिगा तो शीशा फोड़ना ही, और काला ने पैर है जो नमाज में। अच्छा तो आमना ये सोफे खराब हो जाएंगे ना। तोता को नहीं। चलो तुम ये बिस्तर वगैरह तय करो ना फटाफट। तो के पैक करा के फिर एक इधर। चलो जी अच्छा, अभी हम डीप क्लीनिंग कर रहे हैं। अभी ये आमना सारा ये सेटिंग वेटिंग करती है, तो ये सारी चीज़ें समेटते हैं, फिर आपको घर की ना एक फाइनल लुक भी दिखाएंगे। अभी तो कमरे की लुक जो है ना इस तरह की लग रही है। ठीक है, अभी काफ़ी मैस मचा हुआ है, और बाहर देखें आप सारा मैस। ये रूम भी ना काफ़ी मैसी हुआ है, कपड़े समेटने वाले हुए हैं, तो इसको भी सारा सेट करते हैं सारी चीज़ें। क्योंकि ऊपर जो है ना एक हमारी हेल्पर ने वो ऊपर मशीन लगाई हुई है, वो कपड़े वगैरह धोएगी, तो ये दूसरी इसको जो उनमें साथ साथ सफाई वगैरह करवा रहे हैं, सेटिंग शेटिंग करवा रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मैस मचा हुआ है। इसको भी देखते हैं, समेटते हैं फिर। रोटी फिर आंडी पकाई दाल थोड़ी सी। अच्छा अच्छा। फिर मैं घर जाके आलू मिक्स सब्जियां गाजरा पका लो गैस ना, फिर बाजार लगा सी। अच्छा अच्छा, चलो आज तुम्हें ज़्यादा सालन वगैरह दे देंगे ना। फ्रूट वगैरह पूरा हो गया था। हाँ कल आमना आई हुई थी ना, उसने काम वगैरह करवाया था, फिर हमने साथ ही इफ्तारी इसकी भेज दी थी घर वालों के लिए भी, हो गया था। फ्रूट वगैरह भी और सालन, और साथ जो है ना हमने मेरे कुलंदर नहीं हो रही। पकोड़े वगैरह सारा कुछ जो है ना, फिर ताकि आमना को ना जाके बनाना ना पड़े। तो अगर आपके पास हेल्पर्स वगैरह हो ना, तो उनका थोड़ा थोड़ा ख्याल भी रखा करें, इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो चलिए अभी आमना जो है ना वो ये सारी सेटिंग कर रही है, और ये जो है ना आमना की सफाई जो है ना वो बड़ी हमें पसंद है, बड़े अच्छे तरीके से काम करती है। चलो पैसे कमाती पे कमागा। चलो पैसे तो कमाती पे। ये इधर पैसे बस ये हमारा तोता है, बोलता रहता है ना, है आमना तू हमारा तोता है, पता है। चलो जी, ये होगी हमारी सेटिंग। बाद में ना डस्टिंग वगैरह ना एंड पे करेंगे, पहले ये इसको दोबारा क्लीनिंग कर लेंगे ना। ठीक है आमना, ये चीज़ें इसका है, ये मिरहा का है, मिरहा लगाती है ग्लॉस। ये ग्लॉस वगैरह भी उठा लो यहाँ से, कैलकुलेटर वगैरह, वो क्रीम, वो बाजी के ना वो इयररिंग्स भी पड़े, वो भी उठा लो। ये सारी चीज़ें ना अपना बच्चे नीचे ले जाएं। ठीक है, कितना गंद मारे हमारे पाँव से ना सारे निशान इधर आ रहे।